मेरे साथियों, ऐसा मैं देख रहा हूँ इस मौसम में कि ये जो बरसात का मौसम है, बदलाव आ रहे हैं, बार बार बदलाव आ रहे हैं। और इस मौसम में हम सभी परेशान हैं। जहाँ तक एलर्जी हो जा रही है, खांसी आ रही है, जुकाम हो रहे हैं, छींकें हो रही हैं और बुखार भी आने लग रहा है। ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? तो मेरे साथियों, ये बात तो अच्छी नहीं है, लेकिन मैं कहूँगा कि इसके लिए हमें क्या करना चाहिए। पूरा ज़माना, पूरा एरिया बरसात के मौसम में कहीं बाढ़ है, कहीं बाढ़ पानी है, कहीं इन्फेक्शन से बहुत सारी चीज़ें हैं। तो खांसी जुकाम को ध्यान में रखते हुए मैं तो यही कहूँगा कि आप खाने में थोड़ा परिवर्तन करें। और मैं कहूँगा कि शहद का प्रयोग करें। और शहद है, सौंठ है, 2 चम्मच शहद और आधा चम्मच सौंठ को आपस में फेंट लें कटोरी में, और फिर उसको आप चाटें सुबह शाम, हो सके तो दोपहर में भी। और दूसरा मैं कहूँगा कि आप इसको करने से आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। और थोड़ी मोड़ी आप हल्दी भी मिला सकते हैं, 2 चुटकी हल्दी भी मिला सकते हैं। आधे चम्मच सौंठ के बदले थोड़ा सा कम करें, और 2 चुटकी हल्दी भी और शहद भी, इन दोनों का मिश्रण आप अंगुली से आप एक कुटरिया में कर लें और एक फेंट करके अंगुली से आप चाटें। आपको बहुत ही आराम होगा। मैं रामेंद्र कुमार सिंह आप लोगों को इस तरह के बातें बता रहा हूँ। जितना हो सके आप करें। नहाने से थोड़ा बच जाए, गर्म पानी का प्रयोग करें। नहाने से थोड़ा बचें और गर्म पानी का प्रयोग करें। चावल न खाएं, फल वल न खाएं, आपको बहुत आराम होगा। खांसी के लिए, जुकाम के लिए आप मेरे दोस्तों, मैं देखता हूँ और लोग देखते हैं, लेकिन मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं यार। आप सब्सक्राइब करते हुए जाओ और लाइक ज़रूर करो, अपने साथियों में शेयर कर दो। मैं रामेंद्र कुमार सिंह, गुड मॉर्निंग, गुड इंडिया।